हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। आशा करता हूँ गाइस आप सभी ठीक होंगे। आज एचपीएसएससी हमीरपुर ने नोटिफिकेशन जारी की है रिगार्डिंग जेओए आईटी पोस्टल कोड 817 के रिगार्डिंग। बताना चाहूँगा, इन्होंने पहले भी इस टेस्ट की जो टाइपिंग टेस्ट होना था इसको पहले भी पोस्टपोन किया था 6/8/2021 को, जो इनकी नोटिफिकेशन आई थी। यहाँ पर डिटेल आप चेक कर सकते हो। जो कंडक्ट होना था 5/9/2021 को, वर पोस्टपोन टिल फर्दर ऑर्डर। इसमें कोर्ट ने ऑर्डर दिया है कि नेक्स्ट डेट जो इन्होंने दी थी 6/9/2021 को, उसके बाद इन्होंने बोला था कि इसका जो जूनियर ऑफिशियल पोस्टल को 817 था, तो उसका कंडक्ट होना था 6/9/2021 टू 8/9/2021 को। इसको दोबारा पोस्टपोन कर दिया गया है टिल द फर्दर ऑर्डर्स गाइज। तो इस नोटिफिकेशन में इतना ही, बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में गाइज।